हूँ इसके शोरूम में, जिसको मतलब आज मुझे बुलाया था। तो देखते हैं कि इसका सोल्यूशन क्या मिलता है। मैं आपको पहले तो वो साउंड सुना देता हूँ कि कैसी आती है इसकी साउंड। तो तो फिर गाइस ये कुछ आवाज़ आ रही है, तो मैं इसका जो है सॉल्यूशन ढूँढने जा रहा हूँ एथर शोरूम में। तो अगर आपको मेरी वीडियो ज़रा सी भी पसंद है तो ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए गाइस, क्योंकि एक वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है। आपको बिल विल कितना आता है, सारी चीज़ों के ऊपर मैं ध्यान दूँगा। तो फिर गाइस चलो देखते हैं। तो फिर गाइस हम आए एथर सर्विस स्टेशन में, जो कि मुरगांव गोवा में है। तो इधर तो सर्विस अच्छी थी। हम जो